बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट, मेरा हबीब, आप देख रहे हैं 84 तमाशा। एक दफ़ा फिर मौजूद हूं मैं मानी कैटल फार्म इस्लामाबाद में, और आपको दिखाते हैं यूनिक और फतेह जंगी बैल के दौड़ते कैसे हैं, इनको फ्लैप फ्लैप किया जाता है, किस स्टाइल से उनको रखा गया और कुर्बानी के लिए वो अभी तैयार है या नहीं, और कितनी क्वांटिटी में इनके पास मौजूद है। तो लिए चलते हैं आपको वीडियो की तरफ, वीडियो स्किप नहीं करनी है आपने। आपको आज की इंटरेस्टिंग वीडियो पसंद आई होगी। ये यूनिक बैल बहुत कम देखने को मिलते हैं, ये पंजाब का खासा है, और मैं उम्मीद करता हूँ आप इस वीडियो को शेयर ज़रूर करेंगे। और जो ये हज़रात बैल लेना चाहते हैं, इस तरह के और बैल इन लोगों के पास मौजूद हैं। मानी कैटल फार्म पे इस टाइम मौजूद है, नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप इनसे रब्ता करें और बैल ख़रीदें और ईद की खुशियों को दुबाला करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।